Hi guys, myself Hani and I am on gap year. And since I don't want to get bored at home, so here I am. आधे से ज़्यादा साल बर्बाद करके. Welcome to my gap year diaries where boredom turns into recipes. So यहाँ सबसे पहले मैंने चॉप अनियन और चिकन डालकर फ्राई किया और दूसरी तरफ मैंने ग्राइंड टमाटर बॉईल करके डाल दिया. और यहाँ पे मैं और अम्मी लड़ने लगे कि कौन करेगा सबसे पहले. सो वी डिसाइडेड दोनों साथ करते हैं. सो एक तरफ मैं वेजीज सॉटे करने लगी और दूसरी तरफ मामा सिरका, सोया सॉस, चिली सॉस, सॉल्ट और मैक्रोनी मसाला डालकर ऊपर से कच्ची मैक्रोनी मिक्स करने के बाद चिकन पाउडर और अगर आप चाहें तो स्पाइसेस डाल सकते हैं. हमने सिर्फ ब्लैक पेपर पाउडर डाला था और फिर अच्छे से चलाया और पानी डालकर रख दिया. उतने में मैंने वेजीज सॉटे कर लिया था. जब पानी सूख गया, याद रहे वेजीज उसी वक्त डालना जब चिकन और मैक्रोनी अच्छे से गल जाए. उतने में आप लोग लाइक करें, सब्सक्राइब करें और खूब प्यार भरा कमेंट करें. और कोई मिस्टेक हो गई होगी तो माफ़ करें, क्योंकि मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है ये. प्यार भरा कमेंट करने का ये मतलब नहीं है कि प्यार वाला कमेंट करें. इसका मतलब ये है कि ना मेरा मूड ख़राब करें ना अपना मूड ख़राब करें हेट कमेंट फैला के. सो हियर वी आर. बहुत मज़े का था, ज़रूर ट्राई करना और कमेंट सेक्शन में भी बताना. अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो.